गहरे जंगल के किनारे एक छोटी सी बस्ती थी जहां चमेली नाम की एक विधवा बकरी अपने बच्चों के साथ रहती थी। वह अपने बच्चों बल्लू और गोलू से बहुत प्यार करती थी और हमेशा उन्हें सावधान रहने की सीख देती थी। भेड़ियों की डरावनी रातों उस रात घना अंधेरा था। अचानक दूर से भेड़ियों के झुंड की डरावनी आवाजें गूंजने लगीं। चमेली की आंखें फौरन खुल गईं। उसका दिल जोरों से धड़कने लगा। उसने इधर उधर देखा, लेकिन झोपड़ी में बल्लू और गोलू नहीं थे। बल्लू, गोलू, तुम कहां हो? चमेली डरते डरते झोपड़ी से बाहर निकली। बाहर चारों ओर सन्नाटा पसरा था। पेड़ों की टहनियां हवा में हिल रही थीं और झाड़ियों के पीछे कुछ हलचल हो रही थी। हे भगवान! मैंने कितनी बार कहा है कि रात होने से पहले घर आ जाया करो, लेकिन मेरी सुनता कौन है? चमेली की आवाज कांप रही थी। खतरों से भरी तलाश अपने बच्चों की चिंता में चमेली जंगल की ओर दौड़ पड़ी। उसकी नन्ही नन्ही टांगें कांप रही थीं, लेकिन अपने बच्चों को ढूंढने का हौसला कम नहीं हुआ। उसने चारों ओर देखा, पर हर तरफ घना अंधेरा था। तभी झाड़ियों के पीछे से एक हल्की आवाज आई, मां! चमेली ने जल्दी से उधर दौड़ लगाई और देखा कि बल्लू और गोलू एक गड्ढे में फंसे हुए थे। उनके चेहरे डर से सफेद पड़ चुके थे। बेटा, तुम ठीक तो हो? चमेली ने रोते हुए पूछा। हां मां, लेकिन हम यहां से निकल नहीं पा रहे। मां की हिम्मत और भेड़ियों का खतरा, चमेली ने पूरी ताकत लगाकर बच्चों को बाहर निकाला। लेकिन तभी झाड़ियों में से दो चमकती हुई आंखें दिखीं। एक भेड़िया धीरे धीरे उनकी ओर बढ़ रहा था। चमेली ने अपने बच्चों को पीछे किया और खुद आगे खड़ी हो गई। भेड़िया गुर्राया, लेकिन चमेली भी डटी रही। उसने अपने सींग आगे किए और पूरी ताकत से भेड़िए पर हमला कर दिया। अचानक आसपास के कुत्तों ने भी भौंकना शुरू कर दिया, जिससे भेड़िया डर कर भाग गया। सुरक्षित घर वापसी चमेली ने अपने बच्चों को गले लगाया और जल्दी से घर लौट आई। वह बहुत थक चुकी थी, लेकिन अपने बच्चों को सुरक्षित देखकर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। अब याद रखो, रात होने से पहले घर लौट आना। जंगल में खतरे बहुत हैं। चमेली ने प्यार से समझाया। बल्लू और गोलू ने सिर हिलाया। हां मां, अब से हम आपकी हर बात मानेंगे। उस रात तीनों चैन से सो गए। बाहर चांद चमक रहा था और भेड़ियों की आवाज अब दूर हो चुकी थी। गहरे जंगल के किनारे एक छोटी सी बस्ती थी, जहां चमेली नाम की एक विधवा बकरी